एंकर ने राहुल का नाम पुकारा। राहुल खुशी के मारे उछल पड़ा। वह मंच पर गया और उसे फ्यूचर ऑटो की अनोखी कार में बैठने का मौका दिया गया। जैसे ही राहुल ने कार का दरवाज़ा खोला, अंदर से एक रोबोटिक आवाज़ आई, वेलकम राहुल, मैं तुम्हारी सवारी के लिए तैयार हूँ। कार अपने आप चलने लगी। वह हवा में उठी और धीरे धीरे मैदान के चारों ओर चक्कर लगाने लगी। नीचे खड़ा पूरा मैदान उसे देख रहा था और ताली बजा रहा था। जब राइड खत्म हुई तो कंपनी के सीईओ ने राहुल से कहा, तुम्हारी किस्मत अच्छी है राहुल।